कर लेकर जाऊंगी। ऐसा सोचते हुए कोमल चिड़िया रसोई में जाती है और आटे के लड्डू बनाने लगती है। अगली सुबह वो लड्डुओं का डब्बा उठाती है और अपनी बहन के घर की ओर चली जाती है, जहाँ वो देखती है कि उसकी बहन आराम से एक बड़े सोफे पर बैठी हुई है। अपनी बहन का महल जैसा घर देखकर वो बहुत हैरान हो जाती है। दीदी, पिंकी दीदी, यहाँ आओ। पिंकी जब कोमल को देखती है तो बहुत गुस्सा हो जाती है और उसके पास आती है। दीदी, मैं जानती हूँ कि तुम गरीब हो, लेकिन तुम्हें इतना नहीं पता कि अमीर पक्षियों के घर में कैसे बन ठन कर जाते हैं। कम से कम कुछ ढंग का तैयार होकर ही आ जाती। ऐसे तो तुम हमारी नौकरानियों से भी बुरी लग रही हो। तभी पिंकी चिड़िया की सास और उसका पति भी वहाँ आ जाते हैं। पिंकी दीदी, मैं आपके लिए ये आटे के लड्डू बना कर लाई हूँ, आपको बहुत पसंद है ना? कोमल, ये पहले की बात है, अब मैं अमीर पक्षियों में आ गई हूँ। अब मैं ये आटे के लड्डू नहीं खाती, चली जाओ यहाँ से। अब तुम यहाँ से चली जाओ। बहू, भला क्या जरूरत थी इन गरीब पक्षियों को अपनी पार्टी में बुलाने की? हाँ पिंकी, तुम तो इसके घर कितना कुछ लेकर गई थी, और ये क्या, तुम्हारी बहन तो बेकार से लड्डू ले आई है। ये सब सुनकर कोमल चिड़िया को बहुत दुख होता है और वो रोते हुए वहाँ से चली जाती है। ऐसे ही कुछ समय बीत जाता है। कोमल चिड़िया और पिंकी चिड़िया अब माँ बनने वाली थी। उन दोनों को हॉस्पिटल में लेकर जाया जाता है। कुछ देर बाद बुलबुल डॉक्टर चिड़िया से कहती है, कोमल बहन, बहुत बहुत मुबारक हो, तुम्हारे 2 अंडे पैदा हुए हैं। ये सुनकर कोमल चिड़िया बहुत खुश होती है। तभी उसे रोने की आवाज आती है। जब कोमल चिड़िया उठकर थोड़ा आगे देखती है, उसकी बहन पिंकी बिस्तर पर बेहोश थी। पिंकी की सास और उसका पति दोनों आपस में बातें कर रहे थे। माँ, जब पिंकी होश में आएगी और अपने अंडे के बारे में पूछेगी तो मैं उसे क्या बताऊंगा? ये उसका अंडा तो खराब हो चुका था और आज के बाद वो कभी माँ नहीं बन सकेगी। नहीं चंदू बेटा, अगर ऐसा कहा तो हो सकता है वो सदमे में चली जाए। बुलबुल डॉक्टर ने उसे कोई भी बात बताने से मना किया है। उन दोनों की बातें सुनकर कोमल चिड़िया और बंटी चिड़ा एक दूसरे को देखते हैं। कोमल चिड़िया फैसला करती है, वो अपना एक अंडा उठाती है और उनके पास जाती है। माँ जी, मैं अपनी बहन को नहीं खोना चाहती, मेरे 2 अंडे थे। मैंने फैसला कर लिया है, एक अंडा आप रख लें और मेरी बहन से कहना इस अंडे को उसी ने जन्म दिया है। मैं गरीब पक्षी जरूर हूँ, लेकिन दुख तो सबका बराबर होता है। मेरे अंडे से जो भी बच्चा हो उसे अमीर और गरीब दोनों का बताना, ताकि वो बच्चा गरीबों का दुख भी समझ सके। पिंकी चिड़िया होश में आ चुकी थी। वो उनकी सारी बातें सुन लेती है। वो अपनी बहन के सामने रोते हुए कहने लगती है, दीदी मुझे माफ कर दो, मैंने आपको कितना बुरा भला कहा। लगता है इसी कारण ऊपर वाले ने मुझसे मेरा अंडा छीन लिया और साथ ही मुझे मां ना बनने का दुख भी दे दिया। कोमल बहन, मैं तुम्हारे अंडे को अपना अंडा ही समझकर पालूंगी, शायद इससे मेरे सारे पाप धुल जाए। पिंकी, मेरा नहीं तुम्हारा अंडा, आज से ये तुम्हारा अंडा है। ऐसे कुछ दिनों बाद उन दोनों के अंडों से बहुत प्यारे प्यारे चिड़िया के बेटे बच्चे बाहर आते हैं। अब वो दोनों अपने परिवार में बहुत खुश थी। वो दोनों बहनें रोते हुए एक दूसरे के गले लग जाती हैं। आज एक माँ की ममता ने अमीरी और गरीबी के फासले मिटा दिए थे। प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। आपका धन्यवाद।